कर दो। ये देखिए जी, ये GLI के साउंड पे काम करेंगे। इसका साउंड ख़राब है, इसकी आवाज़ बिल्कुल ख़राब हो गई है। तो इसके साउंड पे काम करेंगे हम, इंशाल्लाह आपको दिखाएंगे कि क्या करते हैं इस गाड़ी के साथ। ये अब हमारे साथ साथ रहिएगा, आपको चेक करवाएंगे कि क्या करते हैं इस गाड़ी के साथ। ये प्लग वाले खोलने लगे हैं। टेपां लगियां एक मिनट। हाँ ये क्यों लगी हैं टेपां? चलो कट के रख इत्थे जी। कट दो। चार वाला पेज का से देने चलो रबड़ सारे खराब।
ਸਾਰੀਆਂ ਬਾਹਰ ਵਾਲੀਆਂ ਕੋਲੀਆਂ ਕੱਢ ਲਾ। ਫੜ ਕੁਛ ਹੈ ਫੋਨ ਕਰ ਲੈ। ਫੋਨ ਕਰ। ਫੋਨ ਕਰ ਲੈ। चल बंद करो। कट बार मैंने लगता मुक्की पे है पतली और ले करते लोग तेन चल दसी कट कट और मोटी स्टार्टर साइड मैं क्या अपग्रेड कितना नहीं पता की ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਸਭ ਕੁਝ ਚੇਂਜ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਥੋੜਾ ਬ੍ਰੇਕਰ ਤੱਕ अच्छा ਡਾਟ 4 ਬ੍ਰੇਕਰ ਪਾਇਆ ਇਹਦੇ ਹਾਈਬ੍ਰਿਡ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹਾਈਬ੍ਰਿਡ ਗੱਡੀ ਹੁੰਦਾ ਨਾ दादा जी बढ़िया
चल चल दूसरे चल चुप हो ले अल्लाह लाओ यार इसे गाना खोल के लाना तो गांधी पूरी तसली करनी तो थैंक यू सर सामान देना मजबूरी का गुनाह जो बर्दाश्त करके संदरा भी याद है टाइम देखो ना तार है महंगी मारे मारे टाइम चल पतले नहीं कर लैटर थले एक मिनट अभी मैंने लैटर कर बेच लो कर से देख
पानी पानी ले आओ ना भर के समझ खोलो इधर में सेट पाइए बंद करोगे मेरी बंद कर सकूँ सेट खोलो ये देखें जी एक्सपेरिमेंट करके दिखाते हैं आपको ठंडा पानी दें ये अभी इसके ऊपर ठंडा पानी डालेंगे जो बंद हो जाएगा भाई बस ये बंद हो गया चलो कर दो फिर माशाल्लाह स्टार्ट खड़ी है गाड़ी और अभी इसकी जो फिटिंग है वो कंप्लीट हो रही है इंशाल्लाह जब फिटिंग कंप्लीट हो जाएगी तो आपको दिखाएंगे ये देखिए गाड़ी स्टार्ट खड़ी है माशाल्लाह बिल्कुल स्टार्ट खड़ी है जी हमारी गाड़ी आप साउंड देखें अभी करीब तो करके बात है ही नहीं